आप मेरा चैनल देख रहे हैं ईमान सेंटर कूलिंग पॉइंट। तो बात करने लगे हैं इस फ्रिज के टॉपिक के ऊपर। तो ये जो फ्रिज है, जैसे आम फ्रिजें होती हैं उसी तरीके की ये फ्रिज है। तो मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा कि वो हर तरफ से वो दिखाता जाए, यहाँ पे इसका लोगो भी दिखाए। ये फिलिप्स वर्लपूल। तो ये डायरेक्ट कूल फ्रिज है, जैसा कि पाकिस्तान में आम फ्रिजें होती हैं उसी तरीके की फ्रिज है। तो इसकी मैं आपको स्टोरी से बताऊं कि ये फ्रिज जो है ना, ये 12 साल लगातार बंद रही है, क्योंकि जो फैमिली थी वो बाहर के मुल्क में चले गए थे। तो 12 साल बंद रही है। तो अभी मैं इसकी और एक क्वालिटी भी आपको दिखाऊं। यहाँ पे ये देखें इसकी रबड़ कैसी ज़बरदस्त है, मैग्नेटिक ये इसकी रबड़ है, तो ऐसे चिपक जाती हैं अच्छे तरीके से। तो अभी 12 साल बंद रहने के बाद इसमें ख़राबी क्या हुई कि इसकी गैस लीक हुई है। तो यहाँ से मैं इस तरफ से अब आपको मैं दिखाऊंगा कि यहाँ पे नीचे जो ट्रे लगी हुई है प्लेट के, यानी जैसे वो ऐसे नीचे बॉडी के नीचे जो कंडेंसर लगा हुआ है जो लोहे का, वो उसका पाइप जंग खा के वो टूट गया है। तो उसके अलावा यानी कि ये जो पाइप है इसके ठंडे होने वाले, जो मेरा सेंस है वो ये कहता है कि इसका पूरा अंदर जो ठंडे होने वाले पाइप है, जो ऊपर वेपोरेटर होता है ऊपर के खाने में नीचे के खाने में, वो सारे कॉपर के होंगे। तो अगर कॉपर के हैं तो वो तो और भी 10 साल पड़ी रहे तो इसको कोई प्रॉब्लम नहीं होती, वो दोबारा फिर चालू हो जाएंगे। तो ये अब जो नीचे वाले ख़राब हुए उनको हम कैंसिल करेंगे। जो इसकी बॉडी के अंदर ये जो कंडेंसर है ये भी कॉपर का है, और हम देखेंगे अब इसमें हवा मार के कि ये जो बाहर वाला है इसके अंदर कितना कचरा है, ये ख़राब हुआ है या चेंज करना या नहीं करना। तो नीचे वाला काट के इसके साथ फिर दूसरा कंडेंसर लगा के तो इसको हम चालू करेंगे। तो ये कंप्रेसर भी बहुत अच्छा जो है लगा, ये यानी कि पैनासोनिक टाइप है, तो जेन्युइन कंप्रेसर है। तो जो पुरानी चीज़ें हैं वो देखें कि कई कई साल चलने के बाद भी तो यानी कि ख़राब नहीं होती। तो ये पुरानी चीज़ें जो भी बनी हुई हैं अच्छी कंपनी की, तो वो अच्छी होती हैं। जो लोकल कंपनियां होती हैं वो बस ऐसे आजकल टाइम गुजारा चलाते हैं। थोड़े साल फ्रिज चली और उसके बाद उसमें ख़राबियाँ होनी शुरू हो गई। तो ये तो खैर चले काफ़ी साल बंद रही है, इसकी वजह से ये ख़राब हो गई या लीक हो गई। तो इसको जब ठीक करते हैं तो इसके ठीक करने की वीडियो भी आप लोगों के साथ शेयर करते हैं, और इस वीडियो को अब यहाँ पे ही ख़त्म करते हैं। तो आप लोग भी अपनी राय का इजहार कर सकते हैं, जो मैकेनिक हजरात हैं बता सकते हैं कि क्या इसका वेपोरेटर सारा कॉपर का ही होगा या एलुमिनियम का होगा, क्योंकि मेरे इल्म में नहीं है। तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि इसका वेपोरेटर क्या कॉपर का ही होगा। तो ओके, अल्लाह हाफिज़।